नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं ग्रिलिंटस बीएम सिरप के बारे में। इस सिरप में हम लोग जानेंगे इस सिरप का उपयोग कैसे करें, डोज क्या होगा, साइड इफ़ेक्ट क्या होगा और इस सिरप को लेने से क्या क्या नुकसान हो सकेगा। ग्रिलिंटस बीएम सिरप के केमिकल को जाने तो इसमें आपका टेट्राब्यूटिलीन सल्फेट 2.5 mg प्रत्येक 5 ml में होता है और ब्रोंकोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 8 mg प्रत्येक 5 ml में इस सिरप में उपलब्ध है। टेट्राब्यूटिलीन सल्फेट एक ब्रोंकाइलेटर है जो श्वसन नली के मांसपेशियों को आराम पहुंचाने में मदद करता है और उनके रास्ते को फैलाता है। वहीं बात की जाए ब्रोंकोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड एक प्रकार का म्यूकोलाइटिक है जो म्यूकस मतलब बबल गम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है और साथ ही सांस लेने में आसान हो जाता है। बात किया जाए ग्रिलिंटस बीएम सिरप के उपयोग यूजफुल बेनिफिट के बारे में तो यह सिरप गाढ़े बबलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे हवा अंदर लेने और बाहर निकलने में आसान हो जाता है। यह सिरप कुछ एलर्जी में भी काम करता है, जैसे नाक से पानी आना, छींक आना, आँख से पानी आना, गले में जलन को भी राहत पहुंचाता है, मतलब सांस लेने में आसान हो जाता है। और ग्रिलिंटस सिरप लेने के बाद इस सिरप का असर कुछ मिनटों में शुरू हो जाता है और यह दवा सुरक्षित और प्रभावी भी होता है। बात की जाए ग्रिलिंटस सिरप के साइड इफ़ेक्ट को जाने तो मिचली आना, पेट फूलना, डायरिया आना, चक्कर आना, सर में दर्द होना, पसीना आना और कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। ग्रिलिंटस सिरप के डोज को जाने तो बड़ा आदमी 10 ml दिन भर में 2 से 3 बार ले सकता है और बच्चे के डोज को जाने तो 5 ml दिन भर में 2 से 3 बार ले सकता है। वहीं इस सिरप का उपयोग उम्र के ऊपर निर्भर करता है, इसलिए इस सिरप का उपयोग करने से पहले आप अपने डॉक्टर का सजेशन और सलाह जरूर ले लें। बात की जाए ग्रिलिंटस सिरप के प्रिकॉशन के बारे में तो इस सिरप का उपयोग अल्कोहल के साथ ना करें। प्रेगनेंसी के दौरान इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। यह सिरप बिल्कुल सुरक्षित है प्रेग्नेंट लेडी के लिए। अगर किडनी से जुड़ी बीमारी है तो इस सिरप का उपयोग सावधानी पूर्वक करें। वहीं बात की जाए अगर आप लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम में है तो इस सिरप का उपयोग सावधानी पूर्वक करें। यह सिरप 100 ml के फाइल में आती है, ठीक है। इस सिरप के मार्केटिंग को जाने तो एसटीपी फार्मास्यूटिकल करती है और यह सिरप 116 रुपया 49 पैसा मतलब 117 रुपये में आपको मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। इस सिरप का उपयोग करने से पहले आप अपने डॉक्टर का सलाह और सजेशन ज़रूर ले लें, तभी इस सिरप का उपयोग करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।